Amidst the BJP protests and the Enforcement Directorate probes, which have been coupled with the Supreme Court's decision to defer the Arvind Kejriwal petition challenging the Enforcement Directorate arresting him, there is a special bench which will not convene up until Monday, leaving no immediate hearing possible for Arvind Kejriwal's petition. Concurrently, the Delhi BJP leaders and the workers have staged protests demanding Arvind Kejriwal's resignation. Meanwhile, the Delhi BJP president Virendra Sachdev, advocating Arvind Kejriwal's resignation, has sustained injuries in a police water cannon attack. He has been hospitalized at the RML hospital. On the other hand, the Delhi High Court has refused to entertain a plea moved by the former Aam Aadmi Party minister and the foreign MLA Sandeep Kumar, who had sought removal of Arvind Kejriwal from holding the post of the chief minister. The court said that this is the third petition with identical petitions. The court said that we will impose a 50,000 rupees fine on the petitioner. The court also said to stop making a mockery of the system. The court has said that the costs are not only a way to curb such petitions. Meanwhile, Gopal Rai and Saurabh Bharadwaj of the Aam Aadmi Party are addressing a press conference right now from the residence of Arvind Kejriwal, quickly listening into what they're saying. लोगों की मदद करें. दूसरा जो उन्होंने संदेश भिजवाया हम लोगों तक, उन्होंने कहा है कि हम जेल में इस तानाशाह सरकार की हर तरह की बाधाओं को, हर तरह के अत्याचार को हम बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, लेकिन इस समय सबसे बड़ा ज़रूरी है इस देश के संविधान को बचाना, क्योंकि इस समय हमारे संविधान के ऊपर खतरा मंडरा रहा है, हमारे लोकतंत्र के ऊपर खतरा मंडरा रहा है. इसलिए 14 अप्रैल बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर का जन्मदिन है. उन्होंने संदेश दिया है कि 14 अप्रैल को पूरी पार्टी पूरे देश के अंदर संविधान बचाओ तानाशाही हटाओ दिवस के रूप में मनाए. दिल्ली में भी, पंजाब में भी और पूरे देश के अंदर जहाँ जहाँ आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, सभी लोग बाबा साहब की तस्वीर के सामने इकट्ठा होकर के संकल्प लें कि जब तक हमारी आखिरी सांस है, इस देश के संविधान की रक्षा के लिए, इस देश में तानाशाही को ख़त्म करने के लिए हम दिलो जान से अपना संघर्ष जारी रखेंगे. उनके इस संदेश के आधार पर पार्टी ने अभी ये निर्णय लिया है, सभी लोगों ने मिलकर के, कि 14 अप्रैल को पूरी पार्टी पूरे देश भर में संविधान बचाओ तानाशाही हटाओ दिवस मनाएगी. और देश भर में हमारे पार्टी के मंत्री, विधायक, सांसद, हमारे सभी पार्टी के पदाधिकारी पूरे देश के अंदर जगह जगह बाबा साहब की तस्वीर के सामने ये संकल्प 14 अप्रैल को लेंगे. तो ये दो संदेश उन्होंने हम लोगों तक पहुंचाया है. मैं सौरभ जी से चाहूँगा कि there you have it. The Aam Aadmi Party leaders right at Arvind Kejriwal's residence. They are holding a press conference. Gopal Rai, who just spoke, and then we also see that Saurabh Bharadwaj is right next to him. He will also be addressing the media in just a short while. Both the leaders have attacked the BJP and Prime Minister Narendra Modi. Aditya Kumar on the telecast with me. Aditya, what's developing in wake of the Supreme Court refusing to have an urgent hearing in the appeal that has been put forth by Arvind Kejriwal over the Enforcement Directorate arresting him? And now, of course, the political battle has escalated. Aam Aadmi Party is attacking the BJP, attacking Prime Minister Narendra Modi, calling him a tyrant. जी, मैं बताऊं कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद लगातार जो है आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी की ज्यादा कमान जो है और बड़े नेता जो भी हैं वो लगातार बीजेपी और साथ ही साथ अरविंद केजरीवाल के जो सहयोगी संजय सिंह जैसे वो अरविंद
नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर अटैक कर रहे हैं लगातार। जब भी जब से संजय सिंह बाहर निकले हैं जेल से तब से कंटिन्यू वो जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो सीधा उनका जो हमला होता है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर होता है। और ये जो पूरा का पूरा जो स्ट्रेटेजी है वो लोकसभा चुनाव 2024 का जो है उसके मद्देनजर में ये जो है पूरी बयानबाजी हो रही है ताकि इसी तरीके से जो है आम आदमी पार्टी का वर्चस्व जो है बना रहे। क्योंकि इस बार जो है दिल्ली लोकसभा चुनाव में दिल्ली की जो 4 सीटों पर जहां पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रही है वहां पर ये अपना वजूद इसी तरीके से बनाना चाहती है। और इसी यही कारण है कि आम आदमी पार्टी जो है लगातार पीएम मोदी को टारगेट कर रही है, उनके जो ऑल्स ऑफ कांग्रेस है उनको नहीं, या जो भी उनके चुनाव लड़ने वाले उनके जो अन्य जो जिनको उन्होंने टिकट दिया है जो कैंडिडेट है उनके ऊपर कोई किसी तरीके की बातचीत नहीं की जाती है। संजय सिंह का देख लीजिए या जी या जैसे अभी जो रैली की गई थी अभी रामलीला मैदान में वहां पर भी सीधा सीधा अरविंद केजरीवाल के जो वाइफ हैं उनकी पत्नी जो है सुनीता केजरीवाल उन्होंने नरेंद्र मोदी के ऊपर ही हमला बोला था। किसी तरीके से ये जो ये अरविंद केजरीवाल अब यू नो हाई कोर्ट के अंदर जो वर्डिक्ट दी गई थी उनको जुडिशियल रिमांड में रखा जाएगा 15 अप्रैल तक 15 अप्रैल तक। अब यहाँ पे उन्होंने जो अपील दी है उसकी अर्जेंट हेयरिंग सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक नहीं की है। मंडे को ऐसा कहा जा रहा है कि उनकी अपील को कोर्ट के अंदर लाया जाएगा। अब इसके दौरान जो पॉलिटिकल स्लगफेस्ट हम यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे क्वेश्चंस उठाए जा रहे हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के ऊपर, सीबीआई के ऊपर, पर अभी तक आम आदमी पार्टी ने ऐसा कोई प्रश्न चिन्ह हमारे कोर्ट्स पर नहीं उठाया है। हाँ जी सही कहा आपने कि अभी तक इस तरीके की कोई जो आधारभूत जो एक बात होती है वो उस तरीके से आम आदमी पार्टी की तरफ से नहीं कही गई है। जब तक एक तो ये कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद पार्टी जो बहुत कमजोर हो चुकी है। मेरे साथ बने रहिए, आप मेरे साथ बने रहिए, स्टे ऑन विद मी, आई एम बीइंग जॉइंड बाय आरपी सिंह ऑफ द बीजेपी। आरपी सिंह क्विकली योर रिस्पॉन्स बिकॉज द आम आदमी पार्टी लीडर्स गोपाल राय ही हैज हेल्ड अ प्रेस कॉन्फ्रेंस, ही वॉज राइट आउटसाइड अरविंद केजरीवाल रेजिडेंस एंड ही हैज कॉल्ड द प्राइम मिनिस्टर अ टायरेंट, ही हैज कॉल्ड हिम अ डिक्टेटर। सर प्रॉब्लम इज द आम आदमी पार्टी इज नो मोर, आम आदमी पार्टी इज अ खास आदमी पार्टी एंड दे थिंक दे आर अबव द लॉ एंड दे आर अबव द कॉमन मैन एंड दे आल्सो थिंक दैट द लॉ वुड नॉट शुड नॉट बी शुड नॉट अप्लाई ऑन देम। तिहाड़ जेल रन्स बाय अ कोर्ट मैनुअल नॉट बाय द मैनुअल ऑफ द शीश महल ऑफ द मिस्टर केजरीवाल। द प्रॉब्लम इज मिस्टर केजरीवाल इज गॉट टू यूज टू using commode of 4 lakh rupees. So now he's not getting all that facility in the jail. So that's why they are making all this hue and cry regarding the jail manual also. RP Singh, you know, questions are also being raised by not just the Aam Aadmi Party, but other opposition leaders as well, other opposition parties as well, that all these investigative agencies are working at the behest of the BJP. Well, in that case, then they should say that court is also working on behalf of BJP. If Sanjay Singh get a bail, then it's very good. They go and test some and say that democracy is functioning. But court denies them a bail or court reprimands them, then they have the other point of view. Fact is that the style of the opposition is that my way or highway. I mean, decision should come as per their requirement or otherwise everything is wrong or everything is haywire. Okay, what about the targeting that has been done by Aam Aadmi Party, saying that it's BJP that has been deep-seated in corruption, and false allegations are being made on the Aam Aadmi Party leaders and the Chief Minister of Delhi? Well, I give a challenge to Mr. Kejriwal and his team that let them hire best of the lawyer. I'll pay the fee and I'll ensure that the fees is paid for all the cases they want to pursue in the court. But if they win, the fees is on my head. If they lose, they have to pay me double the fees. Fact is that they know that whatever they are saying it for political objectives and not for the objective of achieving something against corruption. And then if there is everything they feel is going wrong, they should go to the court and then ask court to give the decision accordingly. Okay. Also, you know, Aam Aadmi Party and Arvind Kejriwal through his wife have communicated to the public that the BJP, by using the Enforcement Directorate, is
stopping Arvind Kejriwal from campaigning ahead of the elections. If the Supreme Court rejects Arvind Kejriwal's petition, he will continue to stay in jail up until 15th of April till the next hearing is heard. And the elections take place on the 19th of April. Well, it is his fault. He should have abided by the first summon which was issued in October. So he would have got better chance to pursue the things and pursue the matter. But he didn't abide by the summons, and he kept pending for almost 6 months, and he kept ducking the summons for almost 6 months, and that's why it came around the election. As per me, he intentionally did around the election to gain some sympathy on account of being jailed during election. Okay, all right. Thank you, RP Singh, for sharing your side of the story in the matter. Meanwhile, NewsX has spoken to Virendra Sachdev on BJP's protests who have demanded Arvind Kejriwal's resignation. Quickly taking a look. दिल्ली बीजेपी प्रेसिडेंट वीरेंद्र सचदेवा जी मौजूद हैं। आपको बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट ने याचिका जो है अरविंद केजरीवाल की वो खारिज कर दी है, जिसके बाद लगातार बीजेपी जो है उन्हें घेरती हुई नजर आ रही है। सर, किस तरीके से आज आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और देख रहे हैं लगातार पिछले कई दिनों से इस तरीके का प्रोटेस्ट कर रहे हैं? अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देना होगा। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को लूटा है। अब माननीय न्यायालय की जजमेंट के बाद कोई कारण नहीं, इनको जरा सी भी शर्म है तो तुरंत इस्तीफा देना चाहिए। आगे किस तरीके से आप इस मांग को आगे बढ़ाने? अरविंद केजरीवाल सरकार को रहने का अधिकार नहीं है। अरविंद केजरीवाल सरकार चोर है, दिल्ली को लूटने का काम किया। अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देना होगा। जनता के संघर्ष के सामने इनको झुकना होगा। ठीक है, तो साफ तौर पर वीरेंद्र सचदेवा जी से हमसे बात कर रहे थे और साफ तौर पर आप देख सकते हैं किस तरीके से भारी संख्या में कार्यकर्ता जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और उनकी तरफ से ये मांग की जा रही है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जो इस वक्त तिहाड़ जेल में मौजूद हैं वो इस्तीफा दें, क्योंकि उनका पूरा नाम जो है पूरी साजिश में वो मौजूद हैं। जिस तरीके से दिल्ली घोटाला हुआ है, उनका ये कहना है अरविंद केजरीवाल कि इस पूरे मामले में उनका बहुत बड़ा हाथ है। कैमरा पर्सन पवन के साथ आरजू सेठ, इंडिया न्यूज़, दिल्ली। Meanwhile, there are political reactions pouring in. Quickly listening in. नैतिकता बची है तो उनको तुरंत मुख्यमंत्री के पद से त्याग पत्र दे देना चाहिए। जेल से सरकार नहीं चलाई जा सकती है, जेल के नियम अनुमति देते नहीं हैं, और यदि अरविंद केजरीवाल त्याग पत्र नहीं देंगे तो कानून अपना काम करेगा। देखिए, कल हाई कोर्ट ने जो टिप्पणी की है, ऐसी टिप्पणी देश में किसी भी सिटिंग मुख्यमंत्री के खिलाफ किसी भी अदालत ने पहले कभी नहीं की है। पहली बार इतनी गंभीर टिप्पणियां किसी मुख्यमंत्री के खिलाफ हुई हैं। इसके बाद अरविंद केजरीवाल को कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। हाई कोर्ट ने बोला है कि वो भ्रष्टाचार में शामिल है, और हाई कोर्ट ने यह भी बोला है कि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी के पीछे छिपकर भ्रष्टाचार की जांच से बचना चाहते हैं, जो कि नहीं हो सकता। For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.